वीडियो में देख रहे इस जानवर का नाम कोमोडो ड्रैगन है। कैसे ये जिंदा पक्षी को निगल रहा है। यह एक छिपकली की सबसे बड़ी प्रजाति है जो बहुत ही जहरीली मानी जाती है। इंडोनेशिया के कई छोटे छोटे महाद्वीपों में ये पाई जाती है। इसका लंबाई 3 मीटर, वजन लगभग 140 किलोग्राम का होता है। ये किसी भी छोटे जानवर को जिंदा निगल लेती है। ये डायनासोर का भी एक प्रजाति भी मानी जाती है। वैज्ञानिकों ने इसे बहुत